जी अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है सब दोस्तों, आप खैरियत से हैं जी। अल्लाह पाक सब के मालो जान की खैर करे जी। मैं राना वाहिद और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं गोट केयर लाहौर। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्तों को आज की वीडियो बेहद पसंद आएगी जी। आज हम आए जी गुजरांवाला शहर में अदनान भाई के पास, उनके जानवरों के कुर्बान आने आए थे। तो माशाल्लाह उनका सेटअप देख के दिल को खुशी हुई और जानवरों का बॉडी स्कोर देख के माशाल्लाह इन्वायरमेंट देख के उनकी, तो उनसे बातचीत करते हैं, डिटेल लेते हैं, कब से शौक़ कर रहे हैं और क्या चीज़ डालते हैं अपने जानवरों को। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। भाई क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह जी। अदनान भाई आप सुनाए खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह, बड़े अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि खुरबन है आपके जानवरों को, ये कैसा लगा काम? माशाल्लाह बेहतरीन रहा आपका। ये हमारा पहला तजुर्बा था आपसे खुरबन होने का। जी जी। और बहुत अच्छा आपने ट्रीटमेंट किया इनका। बैलेंस हो गया जानवरों का? कोई कमी पेशी? हाँ जी। कोई कमी पेशी नहीं, बेहतरीन हो गया। अच्छा जी। और आप हमसे मूंगी वगैरह मंगवाते रहे हैं, मूंगफली वगैरह? हाँ जी। तो उसमें कभी इशू कोई आया हो? नहीं, कभी अल्हम्दुलिल्लाह इशू नहीं आया। बिल्कुल नीट एंड क्लीन आता था माल? नीट एंड क्लीन आता है। अच्छा, मुझे ये बताएं कब से शौक़ कर रहे हैं? मैं 8 साल से शौक़ कर रहा हूँ। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। ये जो सारे जानवर हैं ये कुर्बानी के पर्पज़ के लिए? कुर्बानी के पर्पज़ के। मतलब यही शौक़ है आपका? जी यही शौक़ है। और मुझे ये बताएं कि माशाल्लाह बॉडी स्कोर इतना कमाल का है, अल्लाह पाक सलामत रखे, क्या चीज़ें डालते हैं इनको? इनको हम मूंगी डाल रहे हैं। अच्छा। और जो अपना रेगुलर बंडा थोड़ा सा होता है वही डालते हैं। सही है, वो भी मूंगी में मिक्स करके डाल रहे हैं। सही सही सही, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो ये ब्रीडर के बारे में बताइए कुछ, ये कितने दांत है? ये 6 दांत हुआ है अभी माशाल्लाह जी। तो आपने इसको खस्सी क्यों करवाया है? इसको कुर्बानी करेंगे हम इसकी। अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह जी, कुर्बानी के लिए? हाँ जी, कुर्बानी के लिए। क्या बात है माशाल्लाह। देखें जी बॉडी स्कोर देखें, और मोबाइल में आपको नज़र आ रहा होगा कैमरे में कितनी लंबाई, बहुत आउट क्लास है। अच्छा, ये किस एज में लिया था? ये 2 माह का लिया था हमने। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। तो कैसा तजर्बा रहा बच्चा पालने का? बहुत अच्छा। और इसने जितना इसने प्यार किया ना हमारे हाँ साथ, हाँ। इतना प्यार करने वाला जानवर मेरे पास पहले नहीं कभी आया। तो अभी जब कुर्बानी करेंगे तो क्या कर, अभी आपने बात की तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए, यकीन माने। ये तो इतना जब यूनिक जानवर, इतना केयरिंग। देखें, कुर्बानी जो आपको सबसे प्यारी चीज़ है वो उसी की है। हाँ बिल्कुल, ऐसे ही ऐसे ही ऐसे ही। हाँ, उसी की कुर्बानी है। और ये मुझे ये जो जितना मेरा सेटअप है सबसे प्यारा यही है। माशाल्लाह। क्या नाम क्या रखा है इसका? इसका ये टाइगर है। माशाल्लाह जी, क्या बात है जी। टाइगर, हाँ। यकीन माने जी, प्योर देसी जिसको कहते हैं ना, प्योर देसी, ये वो चीज़ है। और आप इसकी झालर देख सकते हैं, ठीक है। और सीना माशाल्लाह जी, कोई पलाई नहीं है, कोई कुछ नहीं है। टांगे देखें माशाल्लाह, सीना ये हाथ रखिएगा भाईजान सीने पे, ज़रा सीना दिखाएं ज़रा, माशाल्लाह बब्बर शेर। और अभी ये खस्सी हो गया है और आंडल में इतना बॉडी स्कोर है माशाल्लाह इसका। तो कोई प्रोटोकॉल, कोई ट्रीटमेंट इसको, कोई ऑयल वगैरह? ऑयल हम इसको देते हैं, गर्मियाँ तो सारी हम इसको देते हैं सरसों का ऑयल। जी जी। तो ये सर्दियाँ आई हैं, इसको अलसी का और तिलों का तेल सही, और सरसों का तेल इसमें मेथे डाल के पका के ना माशाल्लाह वो इसको ऑयल दे दें। क्या बात है जी, बहुत ही आउट क्लास है जी माशाल्लाह। तो इससे कोई ब्रीडिंग करवाई, कोई बच्चे? ये इसकी कट इसकी माशाल्लाह जी, क्या बात है जी, ठीक है, बहुत ही आउट क्लास है जी। इसकी कितनी उम्र है भाई? ये 7.5 माह की है। क्या बात है जी, सुभान अल्लाह। और 7.5 माह उम्र है और 33 के राउंड अबाउट हाइट है इसकी माशाल्लाह। पशम चेक करें और फेस ब्यूटी माशाल्लाह, क्या बात है। और ये इसके राजनपुरी के साथ, क्रॉस के साथ, ये इसके 3 नर हैं माशाल्लाह। क्या बात है जी, ये माशाल्लाह जी, क्या बात है। एक नागरा में है जी और एक काले में माशाल्लाह जी। कितनी कितनी उम्र है जी इनकी? ये 10-10 माह के हुए हैं। सुभान अल्लाह। अब यकीन माने दोस्तों कि दिल खुश हो रहा है कि ड्राई मैटर पे पाल के जानवर और इतना इतना अच्छा बॉडी स्कोर, क्या बात है। इनका तीसरा जो है भाई ये है। अच्छा अच्छा, एट अ टाइम 3 बच्चे दिए? एट अ टाइम 3 बच्चे दिए थे माशाल्लाह, क्या बात है। और ये कितने, ये भी इनके साथ ही? हाँ जी, इकट्ठे हुए हैं। क्या बात है जी, क्या बात है। ये जी 10 माह का बच्चा है और 40 हाइट है इसकी। वो 2 पीछे भाई हैं और एक ही है। क्या बात है। कानों की लेंथ देखें, बॉडी स्कोर देखें। अच्छा, आपने शुरू से ड्राई मैटर पे रखे हैं कि हरा चारा डाला है? ये मैं तकरीबन 2 साल से ड्राई मैटर पे हूँ।
अच्छा, तो क्या तब्दीली क्या देखी आपने? मेरे जानवरों की जो हमारी पास हमारे दवाइयाँ पड़ी हुई है ना, हाँ, वो हाँ। बड़ी एक्सपायर हो गई हैं। क्या बात है जी, क्या बात है, क्या बात है। और हमें बड़ी खुशी हुई है वो एक्सपायर हुई है। हाँ, तो हाँ। बड़ी खुशी हुई है। क्या आपको वो यूज़ करने के मौके नहीं मिले? जरूरत नहीं पड़ी। बिल्कुल ऐसे ही। और माशाल्लाह जी, इस मुंदरे के बारे में बताइएगा। ये एक दोस्त के लिए हम गए थे जानवर लेने। अच्छा। वहाँ भी ये मुझे बच्चा बड़ा प्यारा लग गया, तो ये सही। मैं वहाँ से ले आया था। क्योंकि ये तो गुजरांवाला में ट्रेंड है ना मुंदरे का। हाँ जी। और माशाल्लाह जी, डी फेस, क्या बात है। अब जानवर ज़्यादा हैं इसलिए दिखा नहीं सकते आपको लेकिन माशाल्लाह जी बहुत अच्छा बॉडी स्कोर है। जिसको क्या ओ, इसको भी यही सेम चीज़, कोई प्रोटोकॉल? सेम चीज़, सेम। क्या बात है। कोई अलग इनका। इसकी कितनी उम्र है? ये भी तकरीबन 10 माह का है। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। अल्लाह पाक शौक़ सलामत रखे। यकीन माने दिल को बड़ी खुशी हुई है कि एक अच्छी बात होती है इन्वायरमेंट की। और ये आपने ये जो पायलट वगैरह नीचे रखे हैं, ये कैसे ख्याल आया? ये पायलट जब पिछले साल की बात है, पिछले साल मैंने बनवाई थी। यहाँ पे ना बहुत कीचड़ हो जाता था। सही सही। और जानवरों के ना सुबह जब मैं आता था बाल खड़े होते। बिल्कुल ऐसे सर्दी में। सर्दी में। सही सही। तो ये मैंने ज़मीन से 1.5 फुट उठा के ना, हाँ, हाँ। पेपर की है, सही, तो ऊपर ये पैलेट बिछा दी। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है जी। तो ये राजनपुरी बकरी ज़रा दिखाइएगा इनकी माँ। अब ये दोबारा इसी ब्रीडर से क्रॉस है? इसी ब्रीडर से क्रॉस हुई। तो कैसी उम्मीदें हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाल्लाह। चलिए जी, अल्लाह पाक बेहतरी वाले मामलात करे। चलिए ठीक है, यहीं पे रहने दें। और माशाल्लाह जी, ये 40+ है ये राजनपुरी। और लंबाई देखिए कितनी कमाल की। फेस दिखाइएगा ज़रा, फेस ब्यूटी देखिए। और फ्रेश 8 दांत हुई है, प्योर गुलाबी। और ये तीनों सपूत इस बकरी के। माशाल्लाह, क्या बात है। अल्लाह पाक बेहतरी वाले मामलात करे। ये कितने माह की प्रेग्नेंट है? ये तकरीबन 4 माह की होने वाली है प्रेग्नेंट। अच्छा, यानी कि जनवरी के बाद डिलीवर होगी? जी, जनवरी के बाद। माशाल्लाह, क्या बात है जी। दोस्तों, मैं आप सबसे गुजारिश पहले भी करता रहता हूँ कि ड्राई मैटर पे रखा करें जानवर, ताकि जानवरों का बॉडी स्कोर अच्छा रहे। और सर्दी गर्मी में ताकि आप दोस्तों को जानवरों का इशू ना बने, नज़ला ज़ुकाम बुखार, ऐसा तो इशू नहीं ना बनता भाई? कभी नहीं बना। ये तकरीबन 2 साल हो गए हैं मेरे जानवर बीमार नहीं हो रहे। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है। हाँ जी, पिछले साल जब पैलेट थे ना, हाँ, हाँ, दिखे हैं, हाँ। उस वक्त थोड़ा सा इशू था, क्योंकि वो पाँव गीले रहते थे जानवर के। सही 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 सही। माशाल्लाह जी, बहुत आउटला शौक़ है भाई का। अदनान भाई, एंड में कुछ दोस्तों के लिए कोई अच्छा मुफीद मशवरा कि जो काम आए किसी के, क्योंकि मशवरा अमानत होती है जी। तो मानतन। ये मेरे ब्रीडर हैं। जी जी, ठीक है। अच्छा, इनसे देखें आपको स्मेल नहीं होगी। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल स्मेल नहीं आ रही वाकई। इनको कैल्शियम CSC की गोली आती है, बिल्कुल। CSC 1000। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। वो इनको पानी में घोल के पिलाएं, ये अपने मुंह पे धारे नहीं मारेंगे। क्या बात है जी, क्या बात है। और उसकी वजह से इनसे स्मेल बिल्कुल नहीं। ये अंडल है। अच्छा, ये वाला अंडल है? हाँ जी, ये अंडल है माशाल्लाह। और बिल्कुल भी स्मेल नहीं है इसमें। ठीक हो गया, ठीक हो गया। तो कितने दिन पिलानी वो? आप जब ये स्टार्ट करनी है तो 1 हफ्ता कंटिन्यू एक गोली पिला दें। हाँ ठीक है। उसके बाद हफ्ते में 2 गोलियां काफ़ी हैं। यानी कि ये पेशाब की धारें नहीं मारेंगे? पेशाब की धारें अपने मुंह पे नहीं। वही बात है, जब जानवर पेशाब की धारें नहीं मारेगा तो स्मेल ज़ाहिरी बात नहीं आएगी उससे। ठीक है, माशाल्लाह जी, क्या बात है। ये देखें दोस्तों, ये एक अच्छी चीज़ सुनने में और देखने में भी मिली है कि जानवर वाकई बिल्कुल स्मेल नहीं आ रही जानवरों से। और बड़ा अच्छा फार्मूला बताया जी। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्तों को आज की वीडियो बेहद पसंद आई होगी जी। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दें, दुआ में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया।